तो बिग बिग कांग्रेचुलेशन भाई, अपना इक्का ब्लास्ट हो चुका है। तो सभी को वेरी वेरी कांग्रेचुलेशन भाई, जिसने खेला उसको भी, जिसने नहीं देख के खेल छोड़ दिया उसको भी। और पैनल कट हो गया, 2 पैनल कट हो गए, इससे बैड लग रहा। कोई बात नहीं भाई, जो क्लोज में डालना है यही पैनल भी डालना है, ओपन क्लोज भी डालना, ठीक है। जिस भाई को अच्छा लगे प्ले कर देना, और जो नहीं खेलना चाहे छोड़ सकता भाई, इतना ही छोड़ के, ठीक है। जो नहीं खेला वो खेल सकता है क्लोज में, पैनल में भी वही और अंक भी वही डालना, ठीक है। सभी को वेरी वेरी कांग्रेचुलेशन, और जोड़ी प्रिंट हो जाएगी भाई, ठीक है। और जो भाई चैनल को नया देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक करना, कमेंट कर दे भाई। कल का ओपन अब प्रिंट होना मतलब प्रिंट होएगा, 100% बोल रहा हूँ। तो जो भाई नया चैनल को देखेगा सब्सक्राइब करके रखना भाई, जैसे भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके पास आए, क्योंकि मैं कम समय में भी डाल सकता हूँ, जल्दी भी डाल सकता हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। कल का ओपन प्रिंट हो जाएगा भाई, अभी से बोल रहा हूँ, कल का भी ऐसे गेम आएगा, ठीक है। तो सभी को बेस्ट आप लोग भाई।